एक चीज़ दिखा दूँ तुम्हें सहाराना में। सड़क का देखो क्या हाल हो रहा भाई। ये अहमद कॉलोनी है, ये बड़ी रोड है और ये करीबन 15 साल पहले बनी थी। अब इस पर कोई ध्यान नहीं देने को तैयार हो रहा। यहाँ का पार्षद भी दल्ला है जी, एमपी भी दल्ला है जी, विधायक भी दल्ला है जी। इस गली में सारे नेता है, कुछ काम नहीं हो रहा। 15 साल से ये है, हालात देख लो जी। नेता नहीं है जी, सारे मुँह को भरा है सहारनपुर में। नेता तो बस मर मुरली जो थे